आपकी गाड़ी अगर पीछे से बबलिंग करती है या जंप सही नहीं ले रही तो ये आपको चेक करवाते हैं। ये एवरी के ये बुश ख़राब हो गए हैं, ये देखें चिमटा बुश हैं, ये पीछे वाले ये ख़राब हो गए हैं, ये भी टूटा हुआ है और ये गुजारा भी कर रहे हैं, ये भी गुजारा कर रहे हैं और ये भी गुजारा कर रहे हैं। अगर आपकी गाड़ी का पीछे से सस्पेंशन का कोई मसला है या आवाज़ आ रही है तो आपने ये चिमटा का बुश जो है वो चेंज करने हैं। इंशाल्लाह आपकी गाड़ी की आवाज़ पीछे से ख़त्म हो जाएगी और जंप भी प्रॉपर लगना शुरू हो जाएगा। अलशीव ऑटो केयर EFI इलेक्शन एंड कार ऐसी गुजरने वाला रोड जना जो